हेलो फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। खर्राटे एक ऐसी समस्या है जो आपके साथ साथ आपके परिवार वालों को भी डिस्टर्ब करती है और कभी कभी ऐसी परिस्थिति आ जाती है कि आपको अपने परिवार, दोस्तों और रिश्तेदारों के बीच हंसी का पात्र बनना पड़ता है। तो इन सब समस्याओं से बचने के लिए आज की वीडियो में कुछ यौगिक क्रियाओं के साथ साथ कुछ उपाय भी बताए हैं जो इस समस्या से आपको मुक्ति दिलाएगा। जब सोते समय हम सांस लेते हैं तो सांस लेने के जो रास्ते में कुछ रुकावट आती है, कोई ब्लॉकेज होती है, तब जो है हमारे गले के पीछे की तरफ एक सॉफ्ट टिश्यू से बनी हुई एक छोटी सी संरचना होती है, एक स्ट्रक्चर होता है जिसको यूवला कहते हैं और सॉफ्ट पैलेट होता है। तो ये हवा वहाँ पे टकरा के कुछ वाइब्रेशन क्रिएट करती है। तो जब ये वाइब्रेशंस होती हैं तो इसकी वजह से हमारे खर्राटे लेने की आवाज़ आती है। खर्राटों को बढ़ाने वाले और भी बहुत से फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से खर्राटे ज़्यादा आते हैं, जैसे मोटापा, स्मोकिंग, ड्रिंक करना या फिर साइनस की समस्या, टॉन्सिल्स की समस्या हो और स्ट्रेस हो या फिर हेरेडिटी, बाय हेरेडिटी भी ये समस्या आती है। खर्राटों की वजह से नींद डिस्टर्ब होती है जिससे दिन भर थकान, आलस, सुस्ती बनी रहती है और जिसकी वजह से लोगों के काम के ऊपर प्रभाव पड़ता है और उनका काम भी ठीक तरह से नहीं हो पाता, जिससे उनकी एकाग्रता के ऊपर प्रभाव पड़ता है और जिस वजह से उनकी कार्य क्षमता कम हो जाती है, जिससे गुस्सा, चिड़चिड़ापन, स्ट्रेस जैसी कंडीशंस आती हैं। सबसे पहले जालंधर बंद करेंगे। अब जालंधर बंद लगाएंगे। जालंधर बंद लगाने के लिए पहले सांस लेके बाहर निकालें, फिर अपनी गर्दन को नीचे करके यहाँ पे लगा के रखें। जितनी देर लगा सकते हैं लगाएं, रोक के रखें। फिर धीरे से अपनी गर्दन को ऊपर उठा लें और सांस वापस से भर लें। जिनको सर्वाइकल की समस्या है वो इस जालंधर बंद को ना लगाएं और जो लोग हाई ब्लड प्रेशर और हार्ट पेशेंट हैं वो लोग जो है सांस को रोके नहीं, सिर्फ गर्दन को नीचे करके ऊपर कर लें। अब कपोल शक्ति विकास क्रिया करेंगे। कपोल शक्ति विकास क्रिया करने के लिए सबसे पहले अपने अंगूठों से दोनों नासिका रंध्रों को बंद करेंगे और फिर दोनों उंगलियों को इस तरह से मिला लेंगे। फिर नाक बंद करने के बाद मुंह से चोंच बनाएंगे और उस चोंच से सांस को आवाज़ करते हुए, शरीर की आवाज़ करते हुए थोड़ा अंदर की तरफ खींचेंगे और फिर उसके बाद अपने गालों को फुला लेंगे और गर्दन को नीचे यहाँ पे जहाँ पे गड्ढा होता है वहाँ पे लगाएंगे और जितनी देर हो सकता है रोक के रखेंगे। फिर उसके बाद धीरे से अपनी गर्दन को ऊपर उठाएंगे और अपने दोनों अंगूठे हटाकर सांस को धीरे धीरे छोड़ देंगे। सबसे पहले अपनी दो नासिका बंद करेंगे, फिर मुंह से सांस भरकर गाल खुलाकर गर्दन नीचे करेंगे और उंगलियों को अपने सीने से लगा देंगे। दोनों नाक बंद करके मुंह से सांस भरें और गर्दन नीचे झुकाएं। जालंधर बंद लगाएं। जितनी देर हो सकता है इस अवस्था में रुकें। जितनी देर आप सांसों को रोक सकते हैं रोक कर रखें। फिर गर्दन को ऊपर उठा दें और अंगूठों को हटाकर धीरे से अपनी सांस को बाहर छोड़ें। गालों को सामान्य अवस्था में ले। कपोल शक्ति क्रिया को 1 से लेके 5 बार तक कर सकते हैं। अब
कर्ण शक्ति विकासक क्रिया करेंगे। कर्ण शक्ति विकासक क्रिया करने के लिए अपने अंगूठे से पहले दोनों अंगूठों से कान को बंद करेंगे, फिर ये पहली उंगली से अपनी आँख को बंद करेंगे, बीच की उंगली से नाक को, और ये रिंग फिंगर ओठ के ऊपर और ये छोटी वाली उंगली ओठ के नीचे की तरफ रखेंगे। इस तरह से अपने कान, आँख, नाक को बंद करके दोनों साइड से करेंगे और अपने कान, आँख, नाक को बंद करके मुंह से चोंच बनाते हुए सर की आवाज़ के साथ सांस को अंदर खींचेंगे। जब सांस अंदर भर जाएगी तो फिर मुंह को फुलाकर जो है गर्दन को नीचे की तरफ झुका लेंगे और जितनी देर रोक सकते हैं कुंभक लगाएंगे। फिर धीरे से गर्दन को ऊपर उठाकर सबसे पहले आँख से उंगली हटाएंगे, फिर नाक से हटाएंगे, उसके बाद ये ओठ के ऊपर वाली उंगली हटाएंगे, फिर जो नीचे है इसको हटाएंगे और फिर उसके बाद अपने गालों को पिचकाएंगे और फिर उसके बाद कानों से अपनी उंगली को हटा लेंगे। कर्ण शक्ति विकासक क्रिया करने के लिए सबसे पहले अपने कानों को बंद करें, फिर पहली उंगली से, तर्जनी उंगली से अपनी आँखों को, मध्यमा से नाक को और रिंग फिंगर ओठ के ऊपर और सबसे छोटी उंगली ओठ के नीचे रखकर आँख, नाक, कान सब बंद करके मुंह से सांस भरेंगे और गालों को फुला लेंगे और इसके बाद जालंधरपन लगाएंगे। गर्दन को नीचे झुकाएं, जालंधर बंद लगाएं। जितनी देर अपनी सांसों को रोक कर रख सकते हैं रोक कर रखें, अपनी क्षमता के अनुसार रोकें। फिर धीरे से अपनी गर्दन को ऊपर उठाएं, आँख से उंगली हटाएं, नाक से उंगली हटाएं, धीरे धीरे सांसों को छोड़ें और गालों को सामान्य करें। फिर सबसे अंत में कान से अंगूठे को हटा लें। अब ग्रीवा शक्ति विकासक क्रिया करेंगे। ग्रीवा शक्ति विकासक क्रिया करने के लिए गर्दन को पहले दाएं और बाएं मूव करेंगे, फिर उसके बाद ऊपर नीचे और फिर सर्किल में क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। इस क्रिया को 5 से लेके 20 बार तक कर सकते हैं। सबसे पहले गर्दन को धीरे धीरे दाईं तरफ घुमाएंगे, जितना घुमा सकते हैं घुमाएंगे। फिर धीरे धीरे गर्दन को घुमाते हुए सामने लाएंगे और फिर इसको बाईं तरफ की तरफ ले जाएंगे। फिर बाईं तरफ से वापस घुमाते हुए सामने लाएंगे और फिर दाहिनी तरफ ले जाएंगे। इस तरह से इस क्रिया को करना है। अब इस क्रिया को ऊपर और नीचे की तरफ मूव करेंगे। सबसे पहले गर्दन को ऊपर की तरफ ले जाएं, फिर धीरे धीरे गर्दन को नीचे लाएं और अपने चिन को, अपना जो यहाँ पे इकट्ठा होता है नीचे, उसमें लॉक करना है। फिर धीरे धीरे ऊपर ले जाएं, फिर वापस लाएं। जिन लोगों को सर्वाइकल की समस्या है वो गर्दन को नीचे की तरफ नहीं झुकाएंगे और फिर इसके बाद हम गर्दन को सर्किल में घुमाएंगे, क्लॉकवाइज और फिर एंटी क्लॉकवाइज। गर्दन को जितना हो सकता है एक साइड से घुमाते हुए पीछे की तरफ ले जाएंगे, फिर दूसरे साइड से कंधे की तरफ घुमाते हुए नीचे की तरफ लाएंगे, फिर इसी तरह से एक कंधे से घुमाते हुए पीछे ले जाएंगे, फिर दूसरे कंधे की तरफ और फिर नीचे की तरफ वापस लाएंगे। अब इसी क्रिया को दूसरी तरफ से भी करेंगे। अब भ्रामरी प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। भ्रामरी प्राणायाम का अभ्यास करने के लिए अपनी दोनों तर्जनी उंगली से अपने कानों को बंद करेंगे। कानों को बंद करने के लिए कान के अंदर उंगली नहीं डालनी है, ऊपर से इसको दबा के बंद करना है। फिर उसके बाद जैसे
भौरे की गुंजन की आवाज़ होती है, उस तरह की थोड़ी सी आवाज़ निकालनी है। इस प्राणायाम को 5 से लेके 10 बार तक कर सकते हैं। अब उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करने के लिए हम सांस को अंदर भरेंगे और ये जो सांस होगी वो हमारे गले से टकराते हुए आएगी। तो जो गले से जो हल्का सा फ्रिक्शन होगा, घर्षण होगा, उसकी वजह से हल्की से आवाज़ आएगी और हम सांसों को अपने सीने में भर लेंगे और इसके बाद जालंधर बंद लगाएंगे और सांस को रोकेंगे। सांस को रोकने के बाद फिर गर्दन को ऊपर उठाकर अपनी दाहिनी नासिका रंध्र को बंद करके बाईं नासिका रंध्र से सांस को छोड़ना है। उज्जाई प्राणायाम में जो हम कुंभक करेंगे वो या तो हम अपनी क्षमता के अनुसार कर सकते हैं और नहीं तो फिर इसे हम 1:4:2 के रेशियो में करेंगे। इसमें जितना हमें सांस लेने में समय लगता है उसका 4 गुना टाइम हमें सांस को रोकना है और 2 गुने समय में सांस को बाहर निकाल देना है। अब उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। इसके लिए सांस भरेंगे। अब खर्राटे की समस्या से बचने के लिए कुछ उपाय बताएंगे। खर्राटे की समस्या से बचने के लिए जो है गर्म पानी पिए। गर्म पानी पीने से गले का जो पैसेज होता है वो साफ होता है। दूध में हल्दी मिलाकर पिए। हल्दी जो है एंटीबायोटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी है जो गले की पैसेज को साफ करेगी, वहाँ की जो भी ब्लॉकेज है उसको दूर करेगी। और गर्म पानी में नमक मिलाकर इसे गरारे करें और गले की मसाज और सिकाई करें। साथ ही ठंडी चीज़ों से भी परहेज करें। इसके साथ ही आपको अपने सोने की थोड़ी पोजीशन चेंज करनी पड़ेगी। अगर आप सीधा सोते हैं तो आप जो है करवट लेके सोएं, जिससे खर्राटे लेने में थोड़ी कमी आती है। और अगर आप स्मोकिंग या ड्रिंक करते हैं तो इस आदत को जल्दी से जल्दी छोड़ दें, जिसकी वजह से भी जो है खर्राटे लेने की जो है समस्या बढ़ जाती है। और अपने मोटापे को, अगर आपका वेट ज़्यादा है तो वेट को भी थोड़ा कम करें। इन सब योगिक क्रियाओं से और इन उपायों को अपना के आप खर्राटों की समस्या से मुक्ति पा सकते हैं। और साथ ही आप और आपके करीबी, आपके दोस्त या आपके रिश्तेदार जो भी इस समस्या से परेशान हैं, प्लीज़ उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, जिससे वो भी इस वीडियो का पूरा फ़ायदा उठा सकें।